हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल इन्फोटेक हेमू में। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि मीवी ड्यू पॉड्स की साउंड प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें। बहुत से लोगों के मीवी ड्यू पॉड्स कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, लाइक M20, M40, M80। तो इन सब चीज़ों पे हम बात करेंगे कि साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करें, कैसे इस चीज़ को वर्क करें। किसी किसी का ड्यू पॉड्स क्या है ना, वन साइड वर्क नहीं कर रहा है, या किसी की साउंड की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, एक साइड पे ज़्यादा एक साइड पे कम है। तो इन सब चीज़ों को बात करेंगे कि कैसे साउंड प्रॉब्लम को फिक्स करें। तो चलिए बने रहिए वीडियो में एंड तक। चलिए कर लेते हैं। क्या करना है आपको कि आपकी साउंड प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, ठीक हो जाएगी, बिल्कुल आपके ड्यू पॉड्स अच्छे से वर्क करने लगेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें, चैनल सब्सक्राइब करें ऐसी टेक अनबॉक्सिंग रिव्यू से भरी वीडियोज़ के लिए। तो चलिए बने रहिए वीडियो में एंड तक और कर लेते हैं मीवी ड्यू पॉड्स M20, M40, M80 की साउंड प्रॉब्लम को फिक्स। और मेरे पास अभी हैं M20 अवेलेबल हैं, तो M20 से ही स्टार्ट करेंगे। तो चलिए बने रहिए वीडियो में एंड तक। स्टार्ट करते हैं राइट नाउ। गाइस, ये रहे हमारे मीवी M20 ड्यू पॉड्स। ऑन करेंगे कैप्सूल को, और ऑन करते ही हम इन दोनों को बाहर निकालते हैं। जैसे कि इन दोनों में ब्लू लाइट रेड लाइट जल जाती है, ठीक है। ब्लू लाइट रेड लाइट जलने का मतलब इनका ब्लूटूथ स्टार्ट हो चुका है, ऑटो स्टार्ट हो जाता है। ब्लूटूथ आपके फ़ोन में है, स्कैन करिए, कनेक्ट कर लीजिए। अब साउंड कैसे प्रॉब्लम फिक्स करते हैं, दोनों को एक साथ दबा के रखिए। कम से कम 1 या 2 मिनट आप जैसे ही होल्ड करके रखेंगे, इनको दबा के रखेंगे, उसके थोड़ी देर बाद ही आप इन्हें क्या कीजिए, 2 मिनट बाद इनको छोड़ दीजिए। तो ये क्या होते हैं, दोनों बंद हो जाएंगी लाइटें। जैसे ही बंद हो जाए लाइट, आपको बॉक्स में रखना है और बॉक्स को फिर बंद कर देना। ओपन करके आपको बॉक्स को वापस बाहर निकालना है, दोनों कैप्सूल। और फिर आपको ये दोनों पॉड्स को कान में लगा के अपने साउंड की प्रॉब्लम देखना है। अगर आपका एक पॉड्स प्रॉब्लम दे रहा है तो आप एक को प्रेस करके रखिए, एक की प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। और ये आइडिया वर्क करता है, ट्रिक वर्क करती है। आप यूज़ करके देख लीजिए, मेरी और भी वीडियो उनको देखिए। ये आइडिया, ये ट्रिक वर्क करती है, उन सारे कमेंट कर पढ़ के देखिए। तो ये थी सबसे ईजी वीडियो साउंड प्रॉब्लम फिक्स करने की। तो ऐसी वीडियो मैं आपको लाता रहूँगा। बने रहे मेरे यूट्यूब चैनल इन्फोटेक हेमू में। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।